नागपूर जिल्ह्यातील सावनेर येथे काल दिनांक का बावीस ऑगस्ट रोजी चार ते पाच वाजता गांधी पुतळ्यासमोर चक्क अत्याचार करणाऱ्या विरोधात निषेध व्यक्त करण्यात आला राज्यातील बदलापूर येथील एका शाळेमध्ये दोन निष्पाप मुलींचा भोंडुगिरीचा बळी गेला असून या घटनेचा संपूर्ण राज्यात विविध सामाजिक राजकीय संघटना आणि शैक्षणिक संस्थांनी निषेध केला होता आरोपींना फाशी देण्याची मागणी नागरिक व विद्यार्थी यांनी केली आहे या घटनेचा निषेध करीत शैक्षणिक संस्था व विविध संघटनांच्या शेकडो मुलांनी येथे गांधी चौकात आंदोलन केले आरोपींना कठोर शिक्षा व्हावी आणि पीडितेच्या कुटुंबियांना न्याय द्यावा या प्रसंगी शिवसेना उबाटा जिल्हाध्यक्ष उत्तम कापसे जयस्वाल काँग्रेसचे मनोज पसवार विरखरे यांच्या नेतृत्वाखाली गांधी चौकातील गांधी पुतळ्यात पुष्पहार अर्पण करून ही निषेध रॅली तहसील कार्यालय पोहोचली तहसील उपविभागीय अधिकारी यांच्या मार्फत राज्यपालांना नावे निवेदन सादर करण्यात आले पवन जयस्वाल डॉक्टर कृष्णराव भगत आय एम आय अध्यक्ष डॉक्टर विलास मानकर डॉक्टर आशिष चांडक डॉक्टर अमितजी बहती डॉक्टर स्मिता बुजे डॉक्टर राहुल दाते व्यापारी असोसिएशनचे अध्यक्ष पाटील पंचायत समितीचे अध्यक्ष गोविंदा ठाकरे सोनू देशमुख किशोर धुंडले प्राध्यापक योगेश पाटील आदींनी केले

प्रत्येक विद्यार्थन ने विद्यार्थी विद्यार्थी मुझे राजा बदला पाइए शिवाजी महाराज मुद्दी बदला के राजी बदली पाइजी सभी उपस्थित सभी मान्यवरों का हम तय दिन से धन्यवाद मानते हैं एक एक हमारा मैसेज रहेगा जो हम सारे टीचर्स को देना चाहेंगे और हमारे बच्चों को देना चाहेंगे सबसे पहले तो हम स्कूल में इस तरह का एजुकेशन स्टार्ट करना चाहिए क्या एक, एक अच्छा टच एक गुड टच एक बैड टच क्या होता है ये सब चीज़ों का जो कल्पना है ये सब बच्चों को एक सिखाना चाहिए पहले और बच्चों को सबसे पहले बोलना सिखाना चाहिए आज ऐसी घटनाएं बार बार होती है लेकिन ये सब चीज़ें दब जाती हैं क्योंकि बच्चे ये ये सब घटनाएँ विस्फोट में नहीं बताते पहले अपने टीचर्स को सबसे पहले ये एक एक मैसेज दूंगा मेरी तरफ से ऐसी अपने टीचर को सिखाना सिखाए को सिखाए ये सब चीजें ये सही है ये गलत है और यहाँ पे बोलने से ये ऐसी बाहर आएगी तो शायद ये नहीं सकता कुछ, कुछ सबने बोल दिया है पर जो दाते सर ने बोला है वो चीज़ सबसे सही है कि अगर हम हर एक नगर हर एक गांव को जागरूक करेंगे ऐसी घटनाओं के लिए तो पूरा देश इस घटिया या इस नीच हरकत में मुक्त हो सकता है तो आज हमें अपने आसपास में अपने इर्द गिर्द ऐसी घटनाओं पर नज़रअंदाज नहीं करना है और सभी लड़कियों को एकजुट होकर हम समाज सेवक हैं जितने भी लोग यहाँ पे उपस्थित हैं व्यापारी संघ सारे राजनेता जितने डॉक्टर्स हैं एडवके आहेत त्यांना विनंती आहे की त्यांनी मंच कवर यावर बालेराव शाळेच्या मुख्यात ऐक घटना एकजुट होकर हमेशा नागपूर